अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर, हम आपको आपके अपने चैनल अब्बासी हेल्थ क्लब में खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, सर्दियां हों और बच्चों को नज़ला ज़ुकाम बुखार खांसी न हो, ये तो हो नहीं सकता। नज़ला ज़ुकाम बुखार खांसी सर्दियों में बच्चों की एक आम सी बीमारी है। माँ बाप बच्चों को डॉक्टर के पास ले जा के तंग आ जाते हैं और अक्सर ये शिकायत करते हैं कि हमारे बच्चे सर्दियों में बार बार इस बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। नाजरीन, नज़ला ज़ुकाम बुखार सर्दियों में एक वायरल डिजीज़ है। ये एक बच्चे से दूसरे बच्चे को मुंतकिल हो जाती है। अगर आपके घर में एक से ज़ायद बच्चे हैं तो आप कोशिश करें कि बच्चों की खाने पीने की अशिया को उस बच्चे से अलग रखें जिसे नज़ला ज़ुकाम बुखार या खांसी हो रहा है, क्योंकि यह जरासीम एक मरीज़ से दूसरे मरीज़ में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। नाजरीन, अगर फिर भी आपका बच्चा जो है वो बार बार खांस रहा है, उसे नज़ला ज़ुकाम और बुखार है, तो उसकी वजह उसका मुदाफ़ियाती निज़ाम कमज़ोर हो जाना है, क्योंकि जब बच्चों का मुदाफ़ियाती निज़ाम कमज़ोर होता है तो उन पर बार बार बीमारियां हमला करती हैं। नाजरीन, ऐसे बच्चों को आप हल्दी दूध इस्तेमाल करवाएं। थोड़ा सा दूध लें, नीम गर्म हो, उसमें आधी चम्मच हल्दी डालें और बच्चे को सुबह शाम 2 टाइम पिलाएं। इससे नज़ला ज़ुकाम और बुखार इंशाअल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी ठीक नहीं होता या नज़ला ज़ुकाम बुखार बार बार हो रहा है, बच्चे को सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, तो उसे भाप या स्टीम दें। भाप या स्टीम नज़ला ज़ुकाम बुखार में और ख़ुसूसी तौर पे ऐसे बच्चे जिनका सांस बंद हो रहा हो, उनके लिए एक बेहतरीन इलाज है। बच्चों को सर्दियों के दिनों में सूप इस्तेमाल करवाएं। सूप से भी बहुत जल्द नज़ले ज़ुकाम से छुटकारा मिल जाता है। अजवाइन का पानी एंटीवायरल खसूसियात की वजह से सर्दियों में बच्चों के लिए एक शाफी इलाज है। अगर आपके बच्चे नज़ला ज़ुकाम बुखार खांसी का बार बार शिकार हो रहे हैं तो आप अजवाइन का पानी उनको इस्तेमाल करवाएं। अजवाइन के पानी के इस्तेमाल से जल्द अज जल्द आपके बच्चे इस मुसीबत से छुटकारा पा लेंगे और माँ बाप को भी सुकून मिलेगा, क्योंकि जब बच्चा बीमार नहीं होता, बच्चा पुरसुकून होता है, तो माँ बाप को भी सुकून मिलता है। डियर व्यूअर्स, इसी के साथ हम अपनी आज की वीडियो का अख्ताम करते हैं और आप सब दोस्तों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।